देखिए कि हमारा वो जंगल वाला वीडियो कितना अच्छा था और कितना ज़्यादा मज़े हमने करे हैं उसमें। था मेरा एप्पल का बगीचा और जैसे आपने देखा कि एप्पल लगने शुरू हो गया है, फूल लग के गिर भी गए हैं और उसमें जो है बीज दाने लगने स्टार्ट हो गए हैं। तो और साथ में मैंने आपको बताया बादाम का पेड़ और प्लम का पेड़, और यहाँ पे मैंने बताया कि क्या क्या हमने बिछाया है। मटर का बताया, आलू का बताया, और हमने मक्की बीजी है, साथ में हमने राजमा और साथ में ही और हमने भिंडी भी बीजी है। तो गाइज़ आई होप यू लाइक दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब माई चैनल, क्लिक ऑन द बेल आइकन बटन ताकि आपको मेरे आने वाले सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। अगर आप मुझसे कुछ क्वेश्चन पूछना चाहते हो तो आप कमेंट सेक्शन में भी मेंशन कर सकते हो, और आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो और मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है बनीता भारती करके। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो, टेक केयर एंड बाय बाय।